श्री कृष्णा। तो कैसे हैं आप लोग। मैं हूँ राव साहब, मल्टी ब्रांड टू व्हीलर टेक्नीशियन, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यादव ब्रदर्स टेक वीडियो। तो मोटरसाइकिल का गियर बॉक्स देख रहे हैं। हीरो स्प्लेंडर प्लस, पैशन प्लस, पैशन प्रो, HF डिलक्स, CD डिलक्स। जब इसका इंजन असेंबल करें तो इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होता है गियर बॉक्स में वार्सल। यहाँ पे एक वार्सल है, एक यहाँ पे वार्सल है। आउटपुट शाफ्ट में 2 वार्सल लगते हैं, इसका ज़रूर ध्यान दें। और यहाँ पर जो पत्ती देख रहे हैं इसको जरूर चेंज कर दें। बाइक इसी से न्यूट्रल बताती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।